न्यूज 7 स्टिंग रो महाप्रभाव बेआईन कफ सिरप कारोबार ने पश्चिम ओडिशा परे एबे दक्षिण ओडिशा रे चढ़ाऊ जयपुर बेआईन भाव कफ सिरप मौजूद रखा अभियोग में स्थानीय लिंगराज नगर पुलिस चढ़ाऊ करिছে जड़े होमियोपैथिक औषध विक्रेता घरे जयपुर पुलिस चढ़ाऊ कर व्यापक परिमाणर कफ सिरप जबत करिছে गतकाली सुनाबेड़ारू विपुल परिमाणर कफ सिरप जबत कर चढ़ाऊ रे जयपुर ड्रग्स इंस्पेक्टर समेत सदर और टाउन थाना पुलिस सामिल होइছে बेआईन कफ सिरप कारोबार ने न्यूज 7 सिरप स्लो पॉइजन नारे स्टिंग ऑपरेशन करथिला प्रभाव रे पश्चिम ओडिशा रे धरपकड़ परे परे एबे दक्षिण ओडिशा रे मध्य पुलिस चढ़ाऊ आरंभ करिছে कौन से चोर धंदा करनी सर कौन मैं कोई कौन आमर बिल आना बिल केते काटिनी मु कौन चोर धंदा करनी कौन मैं डरबी मु बिल आनी किंतु बिल काटिनी केतर बिल एबे काटिबी नाइ नै कौन से आम बिल सब देखली सर बिल आनियार सब बिल देखली हाँ से गोटे अभियोग होता कि हाई परसेंटेज अल्कोहल थिबा मेडिसिन को इलिगाली बिक्री होची बोली तार जांच चली गोटे रेसिडेंस रे चलता प्लस दुकान रे चलছে हाँ आम देखु अलग जहाँ लिंक बाहर आम सब जगह पहुँचू न्यूज 7 स्टिंग ऑपरेशन पर एहार महाप्रभाव देखा मिली बेआईन कफ सिरप कारोबार ने पश्चिम ओडिशा पर एबे दक्षिण ओडिशा रे चढ़ाऊ होइছে जयपुर बेआईन भावे कफ सिरप मौजूद रखा अभियोग में स्थानीय लिंगराज नगर पुलिस चढ़ाऊ करिछि जड़े होमियोपैथिक औषध विक्रेता घरे जयपुर पुलिस चढ़ाऊ कर व्यापक परिमाणर कफ सिरप जबत करिছে गतकाली सुनाबेड़ारू विपुल परिमाणर कफ सिरप जबत कर चढ़ाऊ रे जयपुर ड्रग इंस्पेक्टर समेत सदर और टाउन थाना पुलिस सामिल होइछन्ति बेआईन कफ सिरप कारोबार ने न्यूज 7 स्टिंग ऑपरेशन करथिले ए संपर्क में अधिक सूचना देवाई आम सहित जयपुर सीधासख जोड़ी हो जाती आम प्रतिनिधि पद्मनाभ रही पद्मनाभ पश्चिम ओडिशा पर बर्तमान दक्षिण ओडिशा को फोकस कर जो भाव कफ सिरप को नहीं कारोबार चली बर्तमान चढ़ाऊ आरंभ हो जाए कौन रही आपण पाखे बर्तमान अपडेट है नहीं पद्मनाभ देखो जहाँ चढ़ाऊ सकाल सकाल चली जयपुर सदर और टाउन थानार जो पुलिस मैंने सामिल होते चढ़ाऊ जयपुर में चढ़ाऊ कार्य शेष होती जो गोटे जो निर्दिष्ट दुकान जो रही गणनाथ जो रही होमियोपैथिक जो औषध दुकान रही मालिक जी रही मालिक आनिक बर्तमान अटक रखाई 800टी कफ सिरप बोतल ता सहित औषध गुड़िक अन्य रोग व्यवहार कर सूचना आसी जेहेतु तदंत चली ड्रग इंस्पेक्टर ए नहीं स्पष्ट सूचना दे पारना जे क्यों रोग ये औषध गुड़िक व्यवहार होता है कि औषध जहाँ देखते आम पूर्व बुलेटिन देखे जे 40% अल्कोहल थिबा बोतल गुड़िक 800टी बोतल जहाँ रही 20टी पेटी ताको आनिक बर्तमान जबत करके टाउन थाना रखा संपृक्त मालिक जी रही आनिक अटक रखिक अधिक पचराउचरा कर पुलिस प्राथमिक तदंत जहाँ बर्तमान स्पष्ट होती संपृक्त मालिक जी रही गणनाथ होमियोपैथिक जो रही मालिक जी रही घरे से बेआईन भाव 20टी पेटी रखी 800टी रखी जो औषध रखी सहित जो औषध कि तार निर्दिष्ट से जो बिल दे पारना जेपरी भाव आप कहते गतकाली सुनाबेड़ार चढ़ाऊ करके व्यापक एपरी औषध जबत कर कहीं न्यूज 7 स्टिंग ऑपरेशन पर पूरा खुलासा होता है औषध गुड़िक आड़े किपरि भाव में औषध गुड़ी को बेआईन भाव बिक्री कर चालान करके निशा लोक मैंने व्यवहार करते से सूचना आसा पर न्यूज 7 स्टिंग ऑपरेशन पर सब जगह चढ़ाऊ चली पश्चिम ओडिशा पर जयपुर में एपरी भाव में चढ़ाई गतकाली सुनाबेड़ार होता बर्तमान तदंत बर्तमान चली ड्रग इंस्पेक्टर सहित पूर्व बुलेटिन आम जहाँ भी कथबार्ता होते से स्पष्ट सूचना दे पारिना निर्दिष्ट कौ स्थान को यह सब औषध जाऊला निर्दिष्ट केउं स्थान रो औषध से किणिक आणुले एवं ये औषध केउं पर्पज व्यवहार कर ताहार मते से स्पष्ट सूचना दे पारिना अधिक तदंत चली कहते कि कोना कोटे जहाँ से सूचना दौले आग को जिलार विभिन्न स्थान जो रही आहरी से सब चढ़ाऊ बर्तमान करें बर्तमान पर्यटन एति सूचना दे पारिबा जे 800टी जो रही औषध बोतल को जबत करोटि 40% अल्कोहल थिबा कथा लिखा जाए सहित संपृक्त मालिक को बर्तमान अटक रखा जाए पचराउचरा बर्तमान पर्यटन चली तदंत जेहेतु चली आगू को आग अधिक स्पष्ट सूचना आसपार किंतु ये सब औषध गुड़िक बेआईन भाव निज घरे से मौजूद रखी आर निर्दिष्ट जो रही बिल से बर्तमान प्रोड्यूस करना पुलिस पाखे एति सूचना बर्तमान आसिक पहुंची बहुत बहुत धन्यवाद पद्मनाभ आपणकर समस्त सूचना।